हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे काढ़ा। इसके लिए हमने लिया है एक तेज़पत्ता, 3 से 4 लौंग, 7 से 8 काली मिर्च के दाने, एक दालचीनी का टुकड़ा, कुछ तुलसी के पत्ते। इसे हमने धोकर लिया है और अदरक का टुकड़ा हमने लिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अदरक कूटने वाले में सारी ही चीज़ों को हम डाल देते हैं और इसे हमें एकदम बारीक कूट लेना है। ये काढ़ा आपको सर्दी और ज़ुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद करेगा। इसे आप गर्मा गर्म पीजिए बना करके, आपको बहुत राहत मिलेगी। होममेड रेसिपी है जो कि बहुत ही फ़ायदा करती है। तो सारी चीज़ों को हमने अदरक कूटने वाले में ले लिया है। अब इसे अच्छे से हम कूट लेते हैं, एकदम इसे बारीक कर लेना है हमें। गैस पे हम रख देंगे 1 गिलास के करीब पानी गर्म होने के लिए। जब तक पानी में बॉईल आ रहा है तब तक इसे हम अच्छे से कूट करके रेडी कर लेते हैं। अब इसमें हमने सारा जो भी कूटा हुआ था मसाला उसे हमने डाल दिया है। अब इसे धीमी आंच पे हमें अच्छे से पकाकर आधा कर लेना है। इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ गुड़ के टुकड़े। गुड़ भी हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब इसे हमने आधा कर लेना है पका करके। ये काढ़ा हमारा बन करके तैयार है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। जब भी आपको सर्दी या खांसी हो, आप ये काढ़ा बना करके ज़रूर पीजिए, आपको बहुत ही आराम मिलेगा। और आज की ये रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।